हेलो, माय नेम इज़ प्रवीण कुमार। आई एम असिस्टेंट प्रोफेसर इन फिज़िक्स, पोस्टेड एट पंडित नेकीराम शर्मा गवर्नमेंट कॉलेज रोहतक। टुडे आई एम गोइंग टू टेक ए टॉपिक ऑफ कैलकुलेशन ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ ए सॉलिड सिलेंडर। This topic is contained in the syllabus of BSc non-medical first year and also in BSc first sem honors classes physics. So if we want to find the moment of inertia, so first we have to tell about what axis we have to calculate it. So suppose guru, we have considered this cylinder, let its length is L, its radius is R, and let its mass is M, and AB is the axis which is passing through its center of mass and parallel to its length, along its length. It is called its O1 axis. So first we have to specify the axis. So axis is AB, around which this cylinder is revolving, and we want to find the moment of inertia of this cylinder about this axis. So to proceed further, we have to imagine the cylinder to be divided into a large number of thin coaxially elementary hollow cylinders. What I have said, we can assume this cylinder is made up of very large number of cylinders which are coaxials and hollow. Let us consider one such cylinder. This is one such cylinder of radius x and thickness dx. This is the thickness of the cylinder, that is dx. This is dx and radius is x. All particles of these cylinders which we have imagined are at a distance x from the axis of rotation. Now first we have to find out the moment of inertia of this elementary cylinder. Okay. Then, if I ask you, what is the mass of this elementary cylinder? First, we have to find the mass. To find the mass, we know that total mass of the cylinder is M, and volume of the cylinder is pi r square L. So, mass per unit volume of the cylinder is mass per unit volume. It comes out to be this much. This is the mass per unit volume of the cylinder. If we are able to find the volume of this elementary cylinder, then we can find its mass by multiplying that volume to this mass per unit volume. See here, this is x and its circumference will become 2 pi x and width is dx. If I open this cylinder, then it will become a strip of length 2 pi x and width dx. Then area of this upper surface will become 2 pi x dx, because if we will open, it will becomes like this. It will becomes like this plate of length L and you will get this type of plate, okay, of length L, and this is 2 pi x and this is dx. So its volume becomes 2 pi x dx into L. This is the volume of elementary cylinder. Volume of elementary cylinder.
Okay. Now mass of elementary cylinder will become, we have mass per unit length of original cylinder, that is m by pi r square n, and we multiply this thing into volume of the cylinder, that is 2 pi x dx into l. And here we will see pi, say pi cancel out, l say l, and it will become 2 m x dx by r square. Okay, this is the mass of the elementary cylinder. Now moment of inertia, moment of inertia of the elementary cylinder about the given axis, will be 2mx dx by r square into x square. Abhi, you can ask here why this is so. Why we have multiplied it mass with x square? Because this is a elementary cylinder, it is hollow, it is just like a ring. There is nothing any difference between the ring and this hollow cylinder. If we extend the ring, if we increase the length of the ring in vertical direction, it will become hollow cylinder. Okay, so it will have the same moment of inertia as that of the ring, and we know that ring have mr square as the moment of inertia about its own axis. So this cylinder will have this much moment of inertia, and it will becomes here x square multiplied 2m x cube dx by r square. Okay, fine. Now we have to find the moment of inertia of the whole cylinder. So we have found moment of inertia of elementary cylinder. If we want to find the moment of inertia of the whole cylinder, then we have to integrate it. Whole cylinder about AB is obtained by integrating the above expression from x equal to 0 to x equal to r. यहाँ पे एक्सिस पे एक्स की वैल्यू जीरो है और लास्ट पेरिफेरी पे एक्स किसके इक्वल हो जाएगा, आर के. ओके, अगर हमारा सिलेंडर बिल्कुल लास्ट में है एलिमेंट्री, तो उसकी रेडियस आर होगी, बीच में जीरो होगी बिल्कुल एक्सिस पे, और इसके बीच में अगर हम इंटीग्रेशन कर दें, इंटीग्रेशन मतलब समेशन एडिशन, तो सभी का मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा. तो टोटल सिलेंडर का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा जीरो टू आर, एंड व्हाट वी हैव फाउंड of moment of inertia of elementary cylinder, this one 2m x cube dx r square, इसको हम integrate कर देंगे between the limit 0 to r, then we are able to find the moment of inertia of the solid cylinder. Okay, now you know the rule of integration. The quantities which are constant comes out from integration: mass constant, radius constant, अंदर जो वेरिएबल है दैट इज एक्स एक्स क्यूब डी एक्स, एंड यू नो वेरी वेल इफ वी इंटीग्रेट दिस एक्स क्यूब तो थ्री पावर एक वन इंक्रीज हो जाएगी, और जो पावर ऊपर है उसी से हम इसको क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, और आर
0. Then we put the limit x के स्थान पर r रखेंगे एक बार, r की पावर 4 बाय 4 माइनस 0 रखेंगे 0 बाय 4, तो इट कम्स आउट टू बी 2m बाय r स्क्वायर r 4 4 और हाफ m r स्क्वायर. दिस इज आवर रिजल्ट, हाफ m r स्क्वायर. तो ये हमारा आंसर आ जाएगा, जो हमारा आर्टिकल था आज एक फर्स्ट आर्टिकल, मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ ए सॉलिड सिलेंडर अबाउट इट्स ओन एक्सिस. लेट मी रिपीट अगेन, वी हैव टेकन ए सिलेंडर ऑफ मास m, रेडियस r, लेंथ l. टू फाइंड इट, फर्स्ट मास पर यूनिट वॉल्यूम, वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर यू नो पाई आर स्क्वेयर l, मास से हम इसको डिवाइड कर देंगे दिस मच. मेथड इज, हम इमेजिन करेंगे, कल्पना करेंगे कि सिलेंडर बहुत सारे सिलेंडर से मिलकर बना हुआ है, सभी सिलेंडर का एक्सिस एक ही है, कोएक्सियल उसके लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं, एलिमेंट्री सिलेंडर्स हैं. जैसे एक हमने ये मान लिया, फिर इसके आगे एक और मान लिया, फिर एक और मान लिया, एक और मान लिया, इस तरह से लाखों करोड़ों सिलेंडर्स हम ले लेंगे और उन सब का हम इंटीग्रेट करके निकाल देंगे. तो फर्स्ट, पहले हमने कोई एक स्मॉल सिलेंडर ले लिया, एलिमेंट्री सिलेंडर है जिसकी विड्थ dx है, रेडियस x है, तो इसका वॉल्यूम क्या होगा? फर्स्ट पॉइंट ये है कि इसका वॉल्यूम क्या होगा. वॉल्यूम, आप इसको सिलेंडर को खोलोगे तो ऊपर एक पट्टी मिल जाएगी आपको इस टाइप से, इसकी पट्टी की विड्थ डी एक्स है, लेंथ क्या होगी? 2πx. 2πx कैसे होगी? क्योंकि सरकमफेरेंस 2πx, तो इसका एरिया होगा 2πx dx और लेंथ l है इसकी, ये लेंथ सेम होगी, तो इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो दिस इज द वॉल्यूम, 2πx dx into l will be its volume. Now मास क्या होगा एलिमेंट्री सिलेंडर का? अब ये हमारा एलिमेंट्री वॉल्यूम, मास पर यूनिट वॉल्यूम का मतलब होता है यूनिट वॉल्यूम का इतना मास है, पाई आर स्क्वेयर एल का मास है एम, और हमारा मास है इसका 2πx dx l, तो इसका मास क्या होगा? ये आ जाएगा 2mx dx बाई आर स्क्वेयर. ठीक है, फिर इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा इस एलिमेंट्री सिलेंडर का? तो सिलेंडर जो है एलिमेंट्री सिलेंडर है, होलो सिलेंडर है, अंदर कुछ नहीं है इसके, तो इट इज़ बिहेव्स लाइक ए रिंग. तो रिंग का जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया होता है वो एम आर स्क्वेयर होते हैं, तो उसी आधार पे इस होलो सिलेंडर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी क्या हो जाएगा? एम, और इसकी रेडियस, इसकी रेडियस है एक्स, तो एक्स स्क्वेयर. ओके, तो 2mx³ dx बाई आर स्क्वेयर इट विल बी इट्स मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ दिस होलो सिलेंडर. नाउ टू फाइंड द होल मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द होल सिलेंडर, हम अब इसको इंटीग्रेट कर देंगे. ये मैथमेटिक्स में हमें एक बड़ा अच्छा टूल दिया है, इंटीग्रेशन इज अ वेरी इंपॉर्टेंट टूल, इंटीग्रेशन जोड़ना. अब हम लाखों सिलेंडर से ऐसे मानने, सब का निकालें, सबको जोड़ें, तो इट विल बी वेरी डिफिकल्ट प्रोसेस. तो इंटीग्रेशन सॉल्व्स दिस प्रोसेस, यू वेरी वेल अवेयर ऑफ दिस प्रोसेस. तो हमें लिमिट देखनी पड़ती है, अभी लिमिट क्या होगी हमारी? तो लिमिट जो है वेरिएबल, जिसके आगे ये डी लगा होता है ना, ये वेरिएबल होता है, तो एक्स वेरिएबल. अगर एक्सिस के अलोंग हम लेंगे तो हमारा रिंग जो बनेगा उसकी रेडियस जीरो होगी, और जो ब्लास्ट जो सिलेंडर बनेगा उसकी रेडियस कैपिटल आर होगी. तो इसमें हम इंटीग्रेट कर देंगे, कांस्टेंट क्वांटिटी बाहर आ जाएगी, एक्स क्यूब का एक्स 4/4, और पुट करके आपको ये मिल जाएगा. तो ये अभी हमारा सिलेंडर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया आया अबाउट इट्स ओन एक्सिस. नाउ अब हम सेकेंड एक्सिस देखेंगे, that is about an axis passing through its center of mass but perpendicular to its length, but perpendicular टू इट्स लेंथ. ये देखेंगे, ठीक है, क्या दोबारा बनाओ सिलेंडर. ये हमने दोबारा एक सिलेंडर बना दिया, दिस इज सिलेंडर सपोज, ठीक है, दिस इज इट्स ओन एक्सिस ए बी, दिस इज द सेंटर ऑफ ग्रेविटी, सेंटर ऑफ मास. एक्सिस कहते हैं अबाउट एन एक्सिस पासिंग थ्रू इट्स सेंटर ऑफ मास, तो ये भी पास कर रहा, बट लेंथ के अलोंग नहीं, लेंथ के परपेंडिकुलर दिस एक्सिस सी डी, लेट नेम इट सी डी. अब हमें इसके क्रॉस फाइंड करना है,
moment of inertia. Let CD be the axis of rotation of the given cylinder of mass M and length L, radius R, again, ठीक है. अब हम इसको कैसे प्रोसीड करें, तो यहाँ हम एक डिफरेंट अप्रोच लगा लेंगे. इस सिलेंडर्स की मैं ऐसे स्लाइस काट दूँ तो ये पूरा सिलेंडर बन जाएगा. तो यहाँ हम इमेजिन करेंगे कि होल सिलेंडर टू बी डिवाइडेड इनटू ए लार्ज नंबर ऑफ थिन सर्कुलर डिस्क एट राइट एंगल्स टू द लेंथ ऑफ द सिलेंडर. कैसे, हम ऐसे डिस्क मान लेंगे, ये ऐसे एक ये डिस्क ले लेंगे, मैं रोटेट कर देता हूँ. ऐसे डिस्क की बहुत सारी डिस्क से ये ऐसे बना हुआ है, ठीक है. और ऐसे एक डिस्क कंसिडर की मैंने जिसकी विड्थ क्या है dx, ठीक है. ऐसे बहुत सारी डिस्क हम रख देंगे साथ साथ तो पूरा हमारा सिलेंडर कंस्ट्रक्ट हो जाएगा. और सपोज करो इस डिस्क के सेंटर की जो दूरी है वो सेंटर ऑफ मास से कितनी है, x है. ओके, रेडियस तो डिस्क की वही रहेगी, कैपिटल R रेडियस रहेगी, रेडियस इज कैपिटल R. देन अब यू विल सी हेयर वॉल्यूम क्या होगा डिस्क का. फर्स्ट स्टेप, जैसे हम वॉल्यूम निकालेंगे, वॉल्यूम ऑफ द डिस्क व्हाट विल बी द वॉल्यूम. हमेशा एरिया इनटू लेंथ होते हैं. सरफेस एरिया डिस्क का क्या होगा, जो सिलेंडर का सरफेस एरिया, पाई आर स्क्वेयर. ओके, पाई आर स्क्वेयर. अब इसकी विड्थ कितनी है डीएक्स की, डीएक्स, तो डिस्क का वॉल्यूम होगा पाई आर स्क्वेयर डी एक्स. और ये हमने निकाल रखा है सिलेंडर का मास पर यूनिट वॉल्यूम, मास पर यूनिट वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर. तो मास पर यूनिट वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर इज कितना है, दैट इज एम, और वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर कितना है, पाई आर स्क्वेयर एल. दिस इज द मास पर यूनिट वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर. ओके, ठीक है. अब हमें डिस्क का मास निकालना पड़ेगा, क्योंकि मास निकालेंगे फिर मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालेंगे और फिर सारे का निकालेंगे. तो मास ऑफ द डिस्क क्या है, ये तरीका बार बार हमारा यूज होता है कि यूनिट वॉल्यूम का मास एम है और डिस्क का जो वॉल्यूम है उससे हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, आर स्क्वेयर से आर स्क्वेयर, पाई से पाई कैंसिल. तो ये आ गया हमारा एम बाई एल डी एक्स. ये जो हमने माननी है डिस्क, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया हमारे पास आ गया एम बाई एल डी एक्स, ठीक है. ओके, अब मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द, ये जो डिस्क है ये इसका डायमीटर है, डायमीटर, ठीक है. और डायमीटर आप देखोगे पैरेलल एक्सिस बन जाएगा सी डी के, ठीक है. तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द डिस्क अबाउट ए डायमीटर विच इज पैरेलल टू द एक्सिस सी डी, सी डी के एक्सिस के ये पैरेलल है, ये देख सकते हैं आप. तो क्या होगा, तो डिस्क की हमें प्रीवियस नॉलेज हमें यूज़ करनी पड़ती है. वी नो दैट मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ ए डिस्क अबाउट इट्स डायमीटर इज एम आर स्क्वेयर बाय फोर. तो एम मतलब मास, हमारी जो एलिमेंट्री डिस्क है इसका मास है एम बाय एल डी एक्स. आर, आर इज रेडियस, इसकी जो रेडियस है वो कितनी है, आर ही है, ठीक है, आर स्क्वेयर और बाय फोर. तो दिस विल बी द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द डिस्क अबाउट इट्स डायमीटर. ओके, अब इसी डिस्क का मोमेंट ऑफ इनर्शिया हम फाइंड करेंगे, मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ दिस डिस्क अबाउट सी डी एक्सिस. देखो, फिर देखो, अभी हमने इस मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ डिस्क फाइंड किया है इस डायमीटर के अलॉन्ग. ओके, हम फाइंड करेंगे मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट सी डी. तो सी डी के जो अलोंग होगा वो इसके पैरेलल है, तो यहाँ पे हम पैरेलल
एक्सिस की जो थ्योरम है वो हम यूज़ कर सकते हैं। वो थ्योरम कहती है कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट एनी एक्सिस इज इक्वल टू द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ दैट बॉडी अबाउट ए पैरेलल एक्सिस पासिंग थ्रू इट्स सेंटर ऑफ मास प्लस प्रोडक्ट ऑफ द मास ऑफ द बॉडी एंड स्क्वेयर ऑफ डिस्टेंस बिटवीन दीज टू पैरेलल एक्सिस। ओके, तो फर्स्ट कंडीशन है ये, इसके पैरेलल होना चाहिए, पैरेलल है तो हम यहाँ लिख देंगे बाय यूजिंग पैरेलल एक्सिस थ्योरम। ओके, तो पैरेलल एक्सिस थ्योरम यूज करके वो कहती है कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होगा, पहले तो ये जो एक्सिस है इसके अलोंग जो सेंटर ऑफ मास में से पास कर रहा है, सेंटर ऑफ मास में से पास कर रहा है, ये डायमीटर जो सेंटर ऑफ मास में से पास कर रहा है, दिस प्लस मास, मास कितना है एम बाई एल डी एक्स, और इनके बीच की दूरी का स्क्वेयर। तो दोनों एक्सिस के बीच की दूरी कितनी है एक्स, मतलब इंटू एक्स स्क्वेयर। तो दिस इज द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ दिस डिस्क अबाउट द एक्सिस सी डी, बट वी हैव टू फाइंड द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द होल सिलेंडर। तो अगेन लास्ट जो हमारा कंसेप्ट लास्ट पार्ट पे आ गए हम, अब इसका इंटीग्रेट कर देंगे, मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ होल सिलेंडर अबाउट सी डी इज ऑब्टेन्ड बाय इंटीग्रेटिंग द अबव एक्सप्रेशन विद इन। अब लिमिट देखो, बता देना, लिमिट देखना बहुत जरूरी होता है। अगर हमारी ये डिस्क यहाँ पे होती, ये टोटल लेंथ ऑफ द सिलेंडर इज एल है और ये सेंटर से पास कर रहा है, इधर भी एल बाई टू, इधर भी एल बाई टू, तो अगर यहाँ डिस्क होती तो उसकी दूरी सेंटर से होती एल बाई टू, इधर होती इधर भी एल बाई टू होती, लेकिन ये ओरिजिन है, मीन है, तो इधर हम पॉजिटिव लेंगे इधर नेगेटिव लेंगे, तो हमारी जो लिमिट होगी दैट्स कम्स आउट टू बी माइनस एल बाई टू टू प्लस एल बाई टू। नाउ आई विल इंटीग्रेट दिस एक्सप्रेशन बिटवीन द लिमिट्स, जो लिमिट्स है उसमें हम इसको वो कर देंगे, ये देखो क्या आएगा आंसर, मोमेंट ऑफ इनर्शिया मैंने लिख दिया, लिमिट लिख दी माइनस एल बाई टू प्लस एल बाई टू, और ये जो एक्सप्रेशन है ये लिख देता हूँ मैं ब्रैकेट में, फिर ये हमारा एक्सप्रेशन है बना एम आर स्क्वेयर फोर एल डी एक्स प्लस एम बाई एल एक्स स्क्वेयर डी एक्स। ओके, अब जो कांस्टेंट क्वांटिटी है वो बाहर आ जाएंगी, फर्स्ट में है एम कांस्टेंट, आर स्क्वेयर कांस्टेंट, फोर एल कांस्टेंट, डी एक्स रह जाएगा, डी एक्स का इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा एक्स एल बाई टू माइनस एल बाई टू, सेकेंड इंटीग्रेशन में एम बाहर आ जाएगा, एल बाहर आ जाएगा, एक्स स्क्वेयर का इंटीग्रेशन हो जाएगा आपका एक्स क्यूब बाई थ्री एल बाई टू माइनस एल बाई टू। ओके, एंड अगेन अब हम क्या करेंगे एम आर स्क्वेयर फोर एल, एक्स की जगह एक बार एल बाई टू रखेंगे, फिर माइनस साइन लगा के माइनस एल बाई टू रखेंगे, और यहाँ पे क्या करेंगे एम बाई एल थ्री को भी हम बाहर निकाल लेंगे कांस्टेंट, एक्स की जगह एक बार एल बाई टू इसका क्यूब और माइनस साइन लगा के फिर माइनस एल बाई टू का क्यूब, एल बाई टू माइनस माइनस प्लस ये एल हो जाएगा और एल से एल कैंसिल होके क्या रह जाएगा एम आर स्क्वेयर बाई फोर, और इधर देखो क्या आएगा एम बाई थ्री एल, एल क्यूब और टू का क्यूब क्या होगा एट, माइनस माइनस अगेन प्लस एल क्यूब बाई एट, सो इट कम्स आउट टू बी एम आर स्क्वेयर बाई फोर एंड एम बाई थ्री एल, और ये ऐड हो जाएगा, ये हो जाएगा टू एल क्यूब बाई एट, एंड अगर फिर हम फर्दर इसको सोल्व करें तो इट कम्स आउट टू बी एम आर स्क्वेयर बाई फोर।
टू से ये फोर, एल से एक एल कट जाएगा तो ऊपर रह जाएगा एम एल स्क्वेयर और नीचे रह जाएगा 12। ये हमारा रिजल्ट आ गया। इसको थोड़ा सा और लिखना चाहें तो मैं एम को कॉमन निकाल सकता हूँ, तो ये आ जाएगा आर स्क्वेयर बाय 4 प्लस एल स्क्वेयर बाय 12। दिस इज द फाइनल रिजल्ट। लेट मी रिपीट अगेन। सेकेंड एक्सिस ले रहे हैं हम सिलेंडर का, जो इसके लेंथ के परपेंडिकुलर है, सेंटर ऑफ मास से पास कर रहा है। दिस इज द एक्सिस CD। इसको प्रोसीड करने का तरीका अलग अलग होता है। यहाँ हम मानेंगे कि डिस्क, बहुत सारे डिस्क को हम जोड़ दें ऐसे, तो ये सिलेंडर बन जाएगा। ये स्लाइस ऐसे एक डिस्क दो, ऐसे लाखों डिस्क हम काट दें, तो ऐसे एक हमने स्मॉल डिस्क मान ली जिसकी दूरी सेंटर से एक्स है। तो वॉल्यूम जो हो जाएगा डी एक्स, इसकी विड्थ है, तो इसका जो वॉल्यूम हो जाएगा दैट विल बी पाई आर स्क्वायर डी एक्स। ओके, और मास पर यूनिट वॉल्यूम ऑफ द सिलेंडर क्या है, एम बाई पाई आर स्क्वायर एल। तो मास ऑफ द डिस्क क्या होगा, मास पर यूनिट वॉल्यूम से हम वॉल्यूम ऑफ द डिस्क मल्टीप्लाई करेंगे, तो ये एम बाई एल डी एक्स हमारा मास ऑफ द डिस्क आ जाएगा। अब मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है हमें, तो पहले हम एक डायामीटर चूज करेंगे। ये डायामीटर, ये जो डायामीटर है इसके अलॉन्ग फाइंड करेंगे अबाउट ए डायामीटर, और ये डायामीटर सी कैन सी कि सी डी के क्या है, पैरेलल है। तो इसके क्रॉस क्या होगा, हमें पता है कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द डिस्क अबाउट इट्स डायामीटर क्या होता है, वो होता है एम आर स्क्वेयर बाय 4। ये होता है अबाउट डायामीटर। ओके, तो एम, एम क्या है, ये एम बाय एल डी एक्स। आर रेडियस तो डिस्क की आ रही है, आर स्क्वेयर बाय 4। अब हम जो थ्योरम दे रखी हैं इसमें, जो हमें हेल्प करती है मोमेंट ऑफ इनर्शिया फाइंड करने की, एक थ्योरम ऑफ परपेंडिकुलर एक्सिस है, एक थ्योरम ऑफ पैरेलल एक्सिस है। तो यहाँ पे पैरेलल एक्सिस की थ्योरम कहती है भी किसी भी कोई भी एक्सिस है और उसके क्रॉस मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, तो आप ये देखो कि उसके एक पैरेलल एक्सिस लो और जो उस बॉडी के सेंटर ऑफ मास में से पास करे, अगर उसके अलोंग पता है तो बड़ा आसान हो जाएगा। उसके अलोंग जो है ना, उसमें कुछ ऐड करना है, बस क्या ऐड करना है, जो उसके सेंटर से पास कर रहा है उसके अलोंग जो मोमेंट ऑफ इनर्शिया है प्लस बॉडी का मास और उन दोनों एक्सिस के बीच की दूरी का स्क्वेयर। तो ये जो सी डी एक्स, सी डी एक्सिस जिसके अलोंग हमने निकालना है, वो डायमीटर के पैरेलल है डिस्क के, तो और सेंटर ऑफ मास में से पास कर रहा है, तो थ्योरम यहाँ पे लग जाएगी। तो सी डी के जो अलोंग होगा वो ये, दिस इज द मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट पैरेलल एक्सिस जो इसका डायमीटर है प्लस मास और दोनों एक्सिस के बीच की दूरी हमने पता है ये एक्स है, तो एक्स का स्क्वेयर। ओके, अब होल सिलेंडर का मोमेंट ऑफ इनर्शिया फाइंड करना है, तो हम इसको क्या कर देंगे, इंटीग्रेट कर देंगे। इंटीग्रेट करने के लिए लिमिट देखनी पड़ती है बच्चों, तो लिमिट्स कैसे देखेंगे, लिमिट्स देखने का तरीका फिर बता रहा हूँ मैं। हम देखेंगे कि हमारी जो लास्ट डिस्क है एक्सट्रीम पे, वो कहाँ कहाँ स्टैंड करती है, एक यहाँ एल बाई टू पे और एक माइनस एल बाई टू पे, तो इसके अंदर सारी डिस्क आ जाएंगी जो भी डिस्क बनेगी, तो हमारी लिमिट हो जाएगी माइनस एल बाई टू से प्लस एल बाई टू। और इसका फिर हमारा मैथमेटिक्स, क्योंकि फिजिक्स एंड मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स इज़ द इंटीग्रल पार्ट ऑफ फिजिक्स, ठीक है, तो जिसका मैथमेटिक्स अच्छा है वो फिजिक्स में एक्सेल कर सकता है, एक्सीड कर सकता है। तो यू कैन सी हेयर दिस इज़ द मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द एलिमेंट्री डिस्क अबाउट एक्सिस सी डी। इसका हम इंटीग्रेट कर दें तो हमारा मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ द होल रोड आ जाए, होल सिलेंडर आ जाएगा। तो अब मोमेंट ऑफ इनर्शिया के लिए कॉन्स्टेंट क्वांटिटी इंटीग्रेशन, कॉन्स्टेंट क्वांटिटी भार एम आर स्क्वेयर बाई 4 एल डी एक्स का एक्स, यहाँ पे एम बाई एल एक्स स्क्वेयर का एक्स क्यूब बाई 3। देन वी पुट द लिमिट, यू नो वेरी वेल, वंस वी पुट अपर लिमिट देन पुटिंग माइनस साइन वी पुट लोअर लिमिट, ठीक है, अगेन सेम थिंग एंड वी विल कंटिन्यू लाइक दिस। एल बाई 2 एल बाई 2 एल और एल से एल कैंसिल होकर यहाँ एम आर स्क्वेयर बाई 4 आ जाएगा, इधर एल बाई टू का क्यूब और ये प्लस माइनस माइनस प्लस सोल्व करके और इसका ये आ जाएगा। एक चीज़ ध्यान रखनी है, जब भी मोमेंट ऑफ इनर्शिया आप निकालो तो डायमेंशंस का भी हमें ध्यान रखना होता है कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया जनरली एम आई आर आई स्क्वेयर समेशन होता है, तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया में डिस्टेंस दो बार आएगी, तीन बार नहीं आएगी, एक बार नहीं आएगी, मास एक बार होगा, बाकी क्या होगा, कोई कोफिशियंट लग सकता है बस। तो आप देख सकते हैं जैसे एम आर स्क्वेयर बाय 4, एम एल स्क्वेयर बाय 12, ठीक है, ऐसे मिले, कभी ऐसे नहीं मिलेगा एम एल क्यूब या एम आर क्यूब, ठीक है, एम आर 4 नहीं, लेंथ हमेशा दो बार होगी, तीन बार नहीं होगी, एक बार
नहीं होगी। तो टुडे हमने ये दो टॉपिक कवर किए, बीएससी ऑनर्स फिजिक्स फर्स्ट सेम के भी ये टॉपिक हैं, मैकेनिक्स के पेपर के और नॉन मेडिकल में भी ये पेपर, ये टॉपिक कवर होते हैं। ठीक है, ओके, थैंक यू। फिर हम आएंगे कोई फर्दर वीडियो लेके आगे। ओके,